अबे इसको नॉक किया उसका वो एक बंदा रे। अबे इसके एक बंदे को नॉक किया, वो कहाँ गया? अबे नेट नहीं चल रहा। अबे एक बंदे को ऑलरेडी रे। इसके अंदर है, इसके अंदर है, जल्दी आ। गया गया। चलो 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 साथ में। नेट का इशू है, चल रहा है टग। बोट आया प्रो प्लेयर है। मारा क्या उसको? कहाँ है रे, दिख ही नहीं रहा है। कहाँ है रे फोटो? 9 कैमरे की तो दे तो। M762 इसमें से ले ले। आजा बंदे मारते। सामने बंदे बंदे सामने बंदे। अबे यार, अबे सामने क्या बंदे? 9 केमो है क्या? नहीं है मेरे को। जल्दी आ जल्दी आ। इसके इधर जल्दी आ। इधर ही है। अबे ऑन फायर को देख रहे हो, क्यों दे रहा है? 36 से ले, साथ में रहो। डेल तो मेरे से 36 लेना। दे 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 दे। अंदर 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 तक गिरा दिया। वो देख इधर ही है। किसी पर M4 नहीं है ना? ये गली में। सॉरी, ये गली में नहीं, दूसरे वाले गली में। तो थोड़ा पास में चलते ना पेड़ हाउस की वजह से क्योंकि ये साला M762 थोड़ा भी अच्छा नहीं है बेटा। ये रुक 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 अजीत, इसके अंदर ही है, इसके अंदर है भाई। भाग गया क्या? किधर गया रे? एकदम आगे आ गया। साथ में देखा छोड़ देते। ये लेवल 3 का बैक साइड। कहाँ गया रे? भागेगा तो कहाँ जाएगा? सेम यार, मैं भी कंफर्टेबल। ये हाँ उधर ही जहाँ पे तू देखा था ना अजी, उधर ही है। हाँ उधर ही है, आजा जल्दी आजा। कहाँ पे भाई? जहाँ पे मैं लेके गया था ना, कंटेनर के बीच में घुमा। बोर्ड था। अबे यार चल दे ड्राइव मेरे को दे। किसी को साथ की एमओ चाहिए क्या? जल्दी जल्दी जल्दी। साथ की एमओ चाहिए क्या? हाँ जल्दी जल्दी बैठ रही है। हाँ 4x आया, मतलब ड्रॉप क्या ले ले। नहीं भाई नहीं, इसलिए
एक बोट आ रहा है, बोट है अभी मेरा था यार, अभी ट्राई किया तू ट्राई किया पहला 2 गोली मैं चलाया था, मैं भी ट्राई किया 2 गोली नहीं दे सकता, वो 3 गोली तो बोट आ रहा है मतलब बंदे हैं, बोट साधारण नहीं आएगा क्योंकि बोट हमेशा रोड पे तभी आता है यहाँ पे जब बंदे मिलिट्री में होते हैं, बंदे दिख नहीं रहे, लेकिन दरवाजा थोड़ा वेट करो ना, पूरा देख लिया वे, कहीं दिख नहीं, हो जाएगा एक दो गोली बोर्ड रहते तो निकलते रहते, चला जाओ गाड़ी पे आ जाओ, मेरे बटवा बचता नहीं, गाड़ी पे अंदर लेके चलते हैं, रुकना बैठो, सी बिल्डिंग पे चलो, सी बिल्डिंग पे चलो, मेरे साथ गाड़ी से चलो, एक दो चलो, सब लूटेड है रे, वो लोग ब्रिज पे मिलेगा, चलो टाइम पास मत करो, गाड़ी के पास आओ, निकलो, सब लूटेड है तब क्या इधर रुकेगा, ब्रिज कैंप है, ब्रिज कैंप है, गाड़ी लगाए, अब मिलते हैं ब्रिज कैंपर से, अबे यार नेट का क्या चल रहा है, डराने के लिए गाड़ी रखे, एक दो लोग पनिया में से घुस के उस साइड चले जाओ, जाओ, अबे एक दो लोग जाओ, एक लोग मेरे साथ रहो, एक लोग, दो लोग पानी से जाओ, मैं जाऊं क्या, अबे नेट गया बे, H+ दिखा दिया, हाँ तू गया यार, पनिया में डूब गया, मैंने H+ दिखा, अबे इधर भी नेट नहीं चल रहा है बे, अचानक से H+ दिखा दिया, दो लोग उधर से जाओ ना, दो लोग पीछे से, कहाँ है, तेरे को दे रहा है, दिख भी नहीं रहा है, मैं जा रहा हूँ, दो लोग जाओ ना उस साइड की, मैं भी जाऊँ, बंदा दिखा दे, दिख गया मेरे को, ओ इधर ही है, किधर है, ये देखिए, नॉक एनिमीज हेड कर रहे हुए, अरे ये इधर ही है, वो गाड़ी वाड़ी के पास ही है ना, वो शहर में ही है, ये थोड़ा सा हमारा एक गया, अब पता नहीं वो आम वाला बंदा ही कौन था, एक काम करो ना, फिर भी देख, हाँ एक ब्लू कलर का पहना है बंदा है, ये देख यहाँ पे अजीत तुझे बता रहा हूँ, बॉडी लगी उसको, वो हाँ नहीं दिख रहा है, गया मैं जा रहा हूँ, सही मारा ना, ना मैं जा रहा हूँ, चलो ऑल डेट, गाड़ी लेकर जाओ, चलो गाड़ी में ला रहा हूँ, जाने दे, हम नहीं धरे, हम तो
अबे क्या है ओ ले ले भाई कार 98 ले ले। ओम नहीं है इसमें। ओम है भाई। M24 था। अरे एक तू मतलब तू देखा नहीं जिसको मैं मारा हूँ अभी तक तू नहीं देखा उसको। उसमें ओम था। उसमें रहेगा जाके देख। M24 था रे। अबे जिसको मैं मारा हूँ। अबे लेवल 30 के लगा कुछ था। रहेगा तो चल रे 08 बैठ। एक पिटिया कहाँ है? चल जल्दी किल विल करते। माता लेके आना वो गाड़ी। हाँ ऑन फायर को लेके जाता। ओम नहीं है रे उसके पास। M24 था रे। कार 98 ले लिया है। नहीं तो ये साथ में था। गाड़ी थोड़ा पास में ले लो तो कोई। तो गड़िया से नहीं घर में घुसवा रहे थे। गाड़ी लगा उधर जोन के बाहर है। आजा वहाँ मत जाओ चलो। ड्रॉप आ रहा है ड्रॉप आ रहा है जल्दी बैठो। जल्दी जल्दी ड्रॉप देख तू। 08 ड्रॉप देख। बस बस मैं 1 मिनट चेक करा था कहीं। अरे वहाँ पे एक गाड़ी किधर पे ब्रिज पे ऐसे ही है। हाँ आई आई आई। वो लोग रिस्क पे ही आ रहे हैं। अबे नेट नहीं चल रहा है वहाँ पे। कहाँ पे गाड़ी है? अबे आगे जो पीछे हाँ जल्दी आओ। बंदे कौन से वाले बंदे देख देख ये वाले बंदे होल्ड उसको टच दे। जल्दी दो दे। ये इधर यहाँ पे फाइट हो रहा है नीचे आ जाओ। मेरे को फायर का एमो चाहिए। मैं इसीलिए मारा नहीं 17 ही एमो था इसलिए मैंने छेद
भाई केमो है कहीं। चलो अपनी गाड़ी लेके चलो। बोलो कि गाड़ी डैमेज नहीं है क्या? किधर किधर? अब माता ओम लिया है, दे रहे जल्दी पास में आ मेरे। आ गया आ गया, जल्दी जल्दी ओम दे। M24 दूंगा। ला जल्दी जल्दी। अबे एमओ फेंका ओम। चल हाँ ऊपर आके ले। इधर ड्रॉप कर दे। किधर बंदे थे? नीचे के साइड, नीचे नीचे रे सामने गाड़ी है देख। हाँ ये गाड़ी आई है यहाँ पे। हाँ वही बोल रहा हूँ, मेरे बंदे बहुत गोली चल रहा था अभी कोई नहीं। चल ठीक है, तुम लोग और कहीं देखो, और कहीं देखो, मैं यहाँ देख रहा हूँ। हाँ खुली खुली उधर ही है। ये आया निकला। हाँ दोनों का साथ में लगा बे। मैं पहले मारा फिर तू मारा। फायदा उठा लिया। चल चल चलो बैठो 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 फटाफट फटाफट, टाइम पास नहीं। बैठो। हाथ में पहले वो दूसरी वाली गन लिए रहे। तो ठीक है मैं पता करके मारेंगे। किसी में M24 ना। अबे यार नेट गया बे। गया नेट बे। वे नेट ही नहीं चल रहा है। पता नहीं क्या हो गया है बे। आया ये गाड़ी अपनी किसी और की है। अबे गाड़ी है गाड़ी है गाड़ी। ये वही गाड़ी तो मैं भी पूछ रहा हूँ कुछ भी। अपनी नहीं है। तुम लोग लास्ट टाइम आए थे तो नहीं, वो लोग की ये गाड़ी नहीं थी। नहीं यहाँ तुम लोग ये देख, यहाँ पर एक पेटी वेटी पड़ा है, तुम लोग ही इधर मारे हो मेरे को लग रहा है। ये सामने से गाड़ी गई। किधर भाई? यहाँ से ड्रॉप है। ड्रॉप के बाद गाड़ी गई। बंदा बंदा सामने बंदा है। इसको मारो। ये बंदे बहुत सारे बंदे हैं। मार दिया जिसको देखा था। अरे एक और है किधर किधर है? किधर है? और एक नीचे भाग के गया, जल्दी जा वापस जा जल्दी। व्हाइट कलर का भाग पहन के गया था। एक व्हाइट कलर का गया है नीचे, यहाँ इधर ही क्या है रे? व्हाइट कलर का पता नहीं। चल अरे बंदे बहुत है, ऐसे ऊपर मत गिरना। हाँ हाँ देख देखो दीवार के पास। कौन सा दीवार भाई? ये देख यहाँ, ये क्लोज वाला। हाँ पास में जाओ तो फायरिंग करेगा। खुद ही आएगा, अब वो आएगा। अरे अपने को भी आना पड़ेगा। वही है। तू एक भी गोली नहीं चला। अभी एक बंदा बचा है। वही वाला ना? वो वाला आगे आ गया क्या? अब एक बंदा बचा है। अब साथ में रहो। हाँ जिसको मिला साथ। गिली शुट हाँ खा गया। चाहता था कि एक हो जाए। एक दोनों से एक ज्यादा हो गया।
अरे 4 ही था रे मेरा भी। 5 हुआ।